हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर साक्षी पांडे है। मैं डोंबिवली मुंबई आजेगांव में प्रैक्टिस करती हूँ। मैं एक जनरल प्रैक्टिशनर प्लस फैमिली फिजिशियन हूँ। मेरा स्पेशलिटी है गायनेक पेशेंट, बच्चों पेशेंट एंड आई एम अ होम्योपैथिक कंसल्टेंट। सो आज हम बात करेंगे, जैसे कि विंटर्स चालू हो गए हैं तो ड्राई कफ जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, परसिस्टेंट हो गया है कि थोड़ा सा कुछ हुआ कि सर्दी हो जाती है, खांसी होने लगती है। सो उसके लिए सबसे पहले तो आप स्टीम थेरेपी लीजिए, भाप वगैरह लीजिए, अपने आप को गर्म रखिए, थोड़ा सिट्रस फूड वगैरह खाइए, जो फ्रूट्स वगैरह रहते हैं वो सब खाइए। तो कैसा है, इससे जो है आपकी बॉडी अंदर से वार्म रहेगी और आपको कफ जल्दी नहीं होगा। सेकेंडली, पंखे के नीचे डायरेक्ट पंखा चालू करके एकदम फास्ट नहीं ऐसे सोइए। उससे नेक्स्ट डे कैसा है कि वो आपको सांस लेने में तकलीफ, कफ एकदम गला बैठना, ये सब चीज़ें होती हैं। ठीक है। सो